नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आई शिक्षा और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही बेहतरीन कॉफ रेमेडी। जी हाँ, ये है डाबर का हनी टच मधुबानी। और आज इसमें हम देखेंगे कैसे है इसका टेस्ट, कैसा है इसका डोजेस और किस किस चीज़ से ये बना हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। हालांकि इस बोतल को देखेंगे तो ये डाबर का पैकिंग ऐसा नहीं होता है, उन लोग का कुछ का एक डिज़ाइन है। ये थोड़ा सा हटके है। ये एक प्लास्टिक जेट पेट बोतल है जिसमें 150 ग्राम का पेस्ट है। जी हाँ, ये पेस्ट है। और अब देख लेते हैं खोल के इसको। ऊपर में देख लीजिए डाबर का लोगो इधर भी लगा हुआ है। चलिए, कुछ पेस्ट तो मेरे हाथ में ही लग गए। देख लेते हैं कैसा टेस्ट है। बढ़िया। तो अगर इसमें देखता हूँ तो इसमें है आपका बम्स लोचन, इसमें है आपका त्वक यानी दालचीनी, इलायची, पिपली, वम्स, शीतोपल, मधु एंड शर्करा यानी चीनी। तो एक बार तो क्लियर हो गया। अगर आप डायबिटिक हैं तो इसका टेस्ट आप नहीं ले सकते। ये बहुत ही बेहतरीन टेस्ट है इसका। हालांकि इलायची और दालचीनी रहने की वजह से बहुत ही स्वादिष्ट हो जाता है ये। तो चलिए पहले अगर आगे निकल जाते हैं। ये आप कोई भी कॉफ़ में यूज़ कर सकते हैं। आपका स्मोकर्स कॉफ़ हो या फिर आपका सिंगर्स कॉफ़ हो या फिर प्रोडक्टिव हो नॉन प्रोडक्टिव हो, सब में आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें सीतोपलादी चूर्ण है जो कि वो अलग से एक ड्रग होता है जो पाउडर फॉर्म में आता है, लेकिन वो खाने के लिए फिर से उसको हनी में मिक्स करना पड़ता है। लेकिन इसमें वो ड्रग पहले से दिया हुआ है और वो भी हनी से मिक्सड किया हुआ, तो ये खाने में थोड़ा आसान हो जाता है। तो इसका जो डोजेज है वो है 1 चम्मच के दिन में 2 बार या 3 बार, जैसे आपके चिकित्सक आपको दे। और इसको आपको एक साथ में नहीं खाना है। जैसे आप आइसक्रीम लेते हैं वैसे ही चूस उससे खाना है, क्योंकि इसका जो एक्शन है वो आपका गले में होने वाला है और गले का खिंच नहीं रहेगा। तो मेरी तरफ से मैं बहुत करीब 10 सालों से मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने प्रैक्टिस में, और इसके लिए मुझे बहुत ही बेहतरीन फीडबैक मिला है। तो मैं इसको थम्स अप दूंगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका कॉफ एक हर्बल तरीका से कम हो जाए, कोई सेडेटिव नहीं, कोई भी मीन्स झुकाव नहीं है, कोई रिस्क नहीं है, तो आप इसको ले सकते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन अल्टरनेटिव है। लेकिन एक बात याद रखें, अगर आपका डायबिटीज़ है, शुगर लेवल ज़्यादा है, या फिर अगर आपको इसके कोई भी कंटेंट से एलर्जी है या आपको हाई एसिडिटी है, तो थोड़ा ध्यान से इसको इस्तेमाल करें। और डायबिटिक वालों इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, इसमें बहुत चीनी होता है। बस इतना ही इस वीडियो में। कल हम दूसरा एक वीडियो लेके आएंगे, दूसरे ड्रग का अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे का सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए, क्योंकि